आर्चर स्प्लिट एरिया इज राइट एंगल या हाइपोटेन्यूस जैसा है साइड दे बोथ राइट एंगल ट्रायंगल आर कंग्रुएंट इफ हाइपोटेन्यूस इन बोथ ट्रायंगल आर इक्वल एंड रिमेनिंग टू साइड वन ऑफ द बोथ रिमेनिंग साइड इज इक्वल देन बोथ राइट एंगल ट्रायंगल एबीसी कंग्रुएंट टू ट्रायंगल पीक्यूआर ओके so this implies that both triangle are PQR okay this side is and this side is this okay so this property is known as Archer's congruency rule that is right hypotenuse side of any two right angle triangles so both are congruent with each other okay you have exercise 7.3 now we will discuss question number 12 what is this So you have a question is triangle ABC and triangle DBC. You have triangle ABC and DBC are two isosceles triangle on the same base. Side AB equal to AC and base is BC. You have next triangle is and sketch in the form of this E. Okay. Now, and vertices A and D are on the same side of BC. If AD is tend to intersect BC at P, BC at P intersect, so that you have first claim is first हमको क्या प्रूव करना है देखिए ट्रायंगल ए बी डी कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल ए सी बी ठीक बेटा देखिए फटाफट इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं ट्रायंगल ए बी डी और ट्रायंगल ए सी डी ए बी डी ए सी डी आप देखिए साइड ए बी इक्वल ए सी एंड बी डी इक्वल सी डी बोथ आर गिवन ठीक नाउ ए डी इक्वल ए डी दैट इज कॉमन साइड ओके सो ट्रायंगल ए बी डी कॉन्ग्रुएंट टू ट्रायंगल ए सी डी ओके नाउ यू कैन प्रूव एंगल ए एंगल बी ए डी इक्वल एंगल सी ए डी बाय CPCT, okay? By CPCT you can prove angle DBAD equal angle CAD. Now this implies that angle BAP equal angle CAP, okay? By CPCT. So your first result is. Triangle ABD congruent triangle ACD by triple S congruency rule. Okay, triple S congruency rule से हमने क्या किया इसको प्रूव किया Now second result, second क्या है आपका देखिए Second हमें क्या प्रूव करना है बेटा Second हम लोगों को प्रूव करना है ध्यान दीजिए सेकेंड है आपका ट्रायंगल ए बी पी कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल ए सी पी ये दोनों ट्रायंगल हमें कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने हैं तो देखिए ए बी पी ए सी पी दिस हियर गिवन दैट ए बी इक्वल ए सी एंड ए पी इक्वल ए पी बोथ आर कॉमन साइड and that is AB equal AC are given and in first result you have already proved angle A angle B is P equal angle C A P okay in result first BAP equal CAP by CPCT
So you find here two side and one angle. That is in the form of AB and AP. And this side is included between AB and AP. So triangle ABP congruent to triangle ACP. Okay, by side angle side congruency rule. किस रूल से इसने प्रूव किया? By side angle side angle side. Okay, second rule आपका find हो गया. Third देखिए इसका. AB bisect angle A as well as angle D. AB क्या करेगा? AP bisect angle A. बेटा अगर आपका एंगल जो है BAP and CAP equal है, this implies that angle A is divisible by AP. Okay? So second result is as well as angle D. तो angle D को bisect proof करने के लिए आपको इससे पहले triangle BDP and CDP इसे congruent दिखाना पड़ेगा, ठीक है ना? इसे congruent कैसे दिखाएंगे देखिए. इन triangle BDP and triangle CDP, BD equal CD, okay, and BP equal CP. क्यों? क्योंकि इससे पहले हम प्रूव कर चुके हैं कि हमारा ट्रायंगल BAP और CDP बोथ आर congruent triangle, so their corresponding parts are equal by CP CD and DP equal DP common side. Okay, so triangle BPD BDP congruent to triangle CDP. ठीक, ये आपका प्रूफ हो गया. तो इससे हम ये प्रूफ कर सकते हैं कि एंगल BDP इक्वल टू एंगल CDP. ठीक बेटा, ये दोनों एंगल इक्वल हमने दिखा दिया. इसको दिखाने से फायदा क्या मिलेगा देखिए, और इक्वल दिखाया कैसे? बाय CP CT. ठीक, CP CT जिसको ना समझ में आया और अच्छी तरह समझ ले इसको, क्योंकि इसका हम हर एक क्वेश्चन में यूज करेंगे. बाय CP CT, अगर CP CT से हमने इन दोनों एंगल को इक्वल दिखा दिया, इसका मतलब क्या होगा? हेंस AP is divided angle D. Okay? Divided angle D. Your next question is question number second, same इसी पे based है, इसको solve कर दिया. Question number third देखिए. Question number third हम लोग कैसे solve करेंगे? समझिए. क्वेश्चन नंबर थर्ड सभी स्टूडेंट देखें. यू हैव क्वेश्चन नंबर थर्ड. दो फिगर दिए हैं बेटा, सबसे पहले इस फिगर को आप बनाइए. चलिए बनाइए हमारे साथ, सभी स्टूडेंट बनाए इसको. ये आपको एक फिगर दिया गया है. नॉमिनेट कर दीजिए ए बी सी पी क्यू आर, और ये इसका बाइसेक्टर है. यू कैन सी मीडियन, मीडियन है. सो दिस साइड इज ओके. ये फिगर आपको दिया गया है.
टू साइड्स ए बी एंड सी डी आर मीडियन एंड मीडियन ए एम ऑफ वन ट्रायंगल। बेटा यहाँ पे ए बी और बी सी इस ट्रायंगल की साइड है और ए एम जो है बी सी का मीडियन। मीडियन क्या होता है जो बी सी को टू इक्वली पार्ट में डिवाइड कर रहा है। इसी टाइप से बी एम इक्वल सी एम ओके एंड ऑफ वन ट्रायंगल ए बी सी एंड रिस्पेक्टिवली इक्वल टू साइड पी क्यू क्यू आर एंड मीडियन पी एन ऑफ ट्रायंगल पी क्यू आर। सो दैट फर्स्ट आपको प्रूव करना है, देखिए फर्स्ट प्रूव करना है ट्रायंगल ए बी एम कॉन्वेंट टू ट्रायंगल पी क्यू आर, ठीक है ना। एंड सेकेंड प्रूफ है आपका ट्रायंगल ए बी सी कॉन्वेंट ट्रायंगल पी क्यू आर। ये दोनों रिजल्ट हमको प्रूफ करने हैं और हमारे पास ये इंफॉर्मेशन दी गई है, ठीक है ना। तो इसके आगे हम लोग कैसे प्रूफ करेंगे इसको समझिए। तो फर्स्ट पहले प्रूफ कर रहे हैं, समझिए इसको। गिवन बी सी इक्वल क्यू आर, ये हमको दिया गया है, दिया गया बेटा क्वेश्चन के इंफॉर्मेशन में दिया गया है आपको कि ए बी पी क्यू को इक्वल है और ए एम पी एन के इक्वल है, बी सी क्यू आर के इक्वल है। दिस इंप्लाइज दैट 1/2 बी सी इक्वल 1/2 क्यू आर, ये होगा ना। अगर दो वैल्यू इक्वल है दोनों को हम इक्वल नंबर से डिवाइड कर सकते हैं, उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो 1/2 बी सी इक्वल क्या लिख सकते हैं, बी एम 1/2 क्यू आर इक्वल क्यू आर, ठीक। ये हमको इक्वल मिल गए। Now consider, triangle ABM and triangle PQR. दो triangle हमने consider कर लिए हैं। This implies that AB equal PQ and BM equal QN and AM equal PN, ठीक। अब ये तीन साइड हो गए ट्रायंगल के, अब तीनों साइड इक्वल है। सो ट्रायंगल ए बी एम कॉन्वेंट टू ट्रायंगल पी क्यू आर, ठीक। ये किससे होगा, कौन सी प्रॉपर्टी से, बाय यस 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 कन्वेंसी रूल, ओके। सो फर्स्ट रिजल्ट इज ऑब्टेंड, ओके। सेकंड रिजल्ट है आपका ए बी सी पी क्यू आर, हमको ए बी सी और पी क्यू आर इक्वल दिखाना है, एज कॉन्वेंट दिखाना है। ये भी बहुत आसान है, इसको देखिए, इसको कैसे दिखाएंगे कॉन्वेंट, सबसे आसान चैप्टर यही है बेटा, इससे आसान कुछ नहीं है। देखो इसको कॉन्वेंट दिखाने के लिए कंसीडर ट्रायंगल ए बी सी एंड ट्रायंगल पी क्यू आर, ओके। ए बी इक्वल पी क्यू, ये हमको दिया है पहले से ही। उसके बाद बी सी इक्वल क्यू आर, ये भी इंफॉर्मेशन हमें मालूम है। एंगल ए बी एम इक्वल एंगल पी क्यू एल, ये कहां से आ गया, ये बेटा फर्स्ट जब हमने फर्स्ट रिजल्ट प्रूव किया था तो वहां से आप देखेंगे कि ए बी एम और ए क्यू एल इक्वल आया था। अगर इसी बी एम को हम आगे प्रोसीड कर देते हैं किसी साइड को तो जो एंगल यहां अभी बना हुआ है वो भी ऑलरेडी बना रहेगा। जैसे जितना भी आप किसी साइड को इंक्रीज कर देंगे तो एंगल चेंज नहीं हो जाएगा, एंगल सेम वही रहेगा। सो दिस इंप्लाइज दैट एंगल ए बी सी इक्वल एंगल पी क्यू आर, ओके। तो यहां हमने फाइंड किया कि दो साइड और इंक्लूडेड एंगल बोथ आर इक्वल इन गिवन ट्रायंगल, सो बोथ ट्रायंगल्स आर कॉन्वेंट, ओके। नाउ हेंस ट्रायंगल ए बी सी कॉन्वेंट टू ट्रायंगल पी क्यू आर,
ठीक, कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी बाय, ठीक है कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, साइड एंगल साइड, ये बाय साइड एंगल साइड कन्वेंसी रूल। ओके तो इस तरीके से ये अपना रिजल्ट फाइंड हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व करिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, एबीसी आइसोसेलेस ट्रायंगल एबी इक्वल एसी एंड एपी इज परपेंडिकुलर ऑन बीसी टू शो दैट एंगल बी इक्वल एंगल सी। इसको देख लीजिए बेटा, एक मिनट कैसे देखेंगे इसको, इरेज कीजिए फटाफट। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, एबीसी इज एन आइसोसेलेस ट्रायंगल। ओके ये आपका एक आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया ए बी सी, ठीक ये आपका एबीसी आइसोसेलेस ट्रायंगल है, दैट इज एबी इक्वल एसी, एबी इक्वल एसी एंड ड्रा एपी परपेंडिकुलर टू बीसी, ये हो गया टू शो दैट एंगल बी इक्वल एंगल सी, एंगल बी इक्वल एंगल सी हमें शो करना है। इसको हम लोग कैसे शो करेंगे इसको समझिए, गिवन ट्रायंगल ए बी पी प्लस एंड ट्रायंगल ए पी सी, दो ट्रायंगल आप कंसीडर कर लीजिए बेटा, ए पी या ए पी बी ले लीजिए, ए पी बी, ठीक ए पी बी एंड ए पी सी। अब देखेंगे आप तो ये दोनों ट्रायंगल कॉन्वेक्स होंगे, कैसे ए बी इक्वल ए सी, ठीक एंड ए पी इक्वल, ए पी इक्वल क्या होगा ए पी बाय कॉमन साइड, ये कॉमन साइड है दोनों। उसके बाद क्या इक्वल दिख रहा है आपको, ये आपका 90 डिग्री है, देखिए बुक में दिया गया है, बुक में दिया है आपको ए पी परपेंडिकुलर टू बी सी, ये इस तरीके से साइन दिया है ए पी परपेंडिकुलर बी सी, ठीक तो ए पी परपेंडिकुलर अगर बी सी है तो इसका मतलब ये हुआ कि एंगल ए पी बी एंड ए पी बी इक्वल ए पी सी बोथ आर 90 डिग्री, ठीक है ना, ये सब कितने होंगे 90 डिग्री के होंगे, 90 डिग्री होंगे बेटा। तो इससे हमको क्या मिल गया, साइड साइड एंगल। तो ये देखिए आपको राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है और इसमें हाइपोटेनस ए बी है और दूसरे ट्रायंगल में हाइपोटेनस क्या है ए सी है, और एक साइड ए पी जो परपेंडिकुलर है ये भी क्या है दोनों ट्रायंगल में कॉमन है और ये दोनों एंगल राइट एंगल है, तो ट्रायंगल ए पी बी कॉन्वेंट टू ट्रायंगल ए पी सी बाय आर्चेस क्रिटेरिया, ठीक है ना, आर्चेस क्रिटेरिया से क्या हमने देखा कि ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हैं। अगर ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हैं तो हमें प्रूव क्या करना था, एंगल बी इक्वल एंगल सी, तो हम क्या कह सकते हैं कि एंगल ए बी पी इक्वल एंगल ए सी बी, ठीक बाय किससे ये होगा बाय सी पी सी पी, ठीक बेटा दो ट्रायंगल अगर कॉन्ग्रुएंट हैं तो उसके करेस्पॉन्डिंग एंगल्स भी इक्वल होंगे। ओके ठीक है, थैंक यू।